Realme X7 और Realme X7 Pro 5G क्यों खरीदने चाहिए दोस्तों, इसके मैं 4 रीजन आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि जिसकी वजह से आपको यह दोनों स्मार्टफोन खरीदने चाहिए आपके बजट के मुताबिक X7 या फिर X7 Pro 5G। दोस्तों ऐसा नहीं है कि यह दोनों इकलौते 5G स्मार्टफोन है। 21,000, 21,000, 20,000 के अंदर आपको Moto G 5G, Mi 10i, 25,000 के अंदर OnePlus Nord 5G सपोर्ट के साथ देखने को मिलते हैं और ज़्यादा प्राइस के अंदर दूसरे 5G स्मार्टफोन भी देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों यह दोनों स्मार्टफोन के अंदर कम बजट के अंदर 5G सपोर्ट, ड्यूल 5G सपोर्ट और वो भी एमोलेड डिस्प्ले के साथ, सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ देखने को मिलता है। अगर हम Mi 10i की बात करें, Moto G 5G की बात करें तो वहां पे आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं देखने को मिलता है, LCD डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो आप एक 5G स्मार्टफोन खरीदते हैं, ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करते हैं, बजट से थोड़ा ऊपर जाके, तो क्यों ना एमोलेड डिस्प्ले को फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाए 5G के साथ। तो यहाँ पे यह दोनों स्मार्टफोन एमोलेड डिस्प्ले के साथ आते हैं, तो यह इसका एक पहला रीज़न है। दूसरा रीज़न है इन दोनों स्मार्टफोन के अंदर दिए गए हुए चार्जर। दोस्तों Moto G 5G Mi 10i के अंदर भी आपको 33 वॉट, मोटो के अंदर 20 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे Realme ने उससे 2 कदम ज्यादा Realme X7 के अंदर 50 वॉट का सुपर डेड चार्जर और X7 Pro 5G के अंदर 65 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। यानी कि उन दोनों स्मार्टफोन के चार्जर से ज्यादा वॉट वाले चार्जर देखने को मिलते हैं। तो सीधी बात है कि यहाँ पे X7 के अंदर जो 4300 mAh और X7 Pro के अंदर 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, उसको तुरंत ही चार्ज कर देगा। तो यहाँ पे बैटरी डिस्चार्ज और फिर ज़्यादा टाइम चार्जिंग में लगना ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा फास्ट चार्जर आपको दिए गए हैं Moto G 5G और Mi 10i के कंपेरिजन में। तो इसका ये दूसरा रीज़न है। और तीसरा रीजन है इन दोनों स्मार्टफोन के वेट। Realme X7 Pro 5G 184 ग्राम, X7 Realme 176 ग्राम यानी कि लाइट वेट है, जबकि Moto G 5G 208 ग्राम, Mi 10i 215 ग्राम यानी कि उनका वेट ज्यादा है, तो उनको वन हैंड यूज करने में थोड़ी तकलीफ रहती है। लेकिन यहाँ पे स्मार्टफोन Realme X7 Pro लाइट वेट है और उनकी साइज भी इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो आप इजीली हैंडल कर पाएंगे, एक हाथ से यूज भी कर पाएंगे। तो यहाँ पे लाइट वेट, कॉम्पैक्ट साइज इन दोनों स्मार्टफोन को 5G सपोर्ट के साथ, एमोलेड डिस्प्ले के साथ, फास्ट चार्जर के साथ एक बेहतरीन ऑप्शन बनाता है। और लास्ट में ये कहना चाहूँगा कि दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के अंदर 64 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है और वो भी Sony IMX686 सेंसर के साथ। X7 Pro के अंदर आपको Sony IMX686 सेंसर दिया गया है। तो दोनों के अंदर 64 मेगा कैमरा होने की वजह से आपको कैमरा रिजल्ट भी अच्छा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे Mi 10i, Moto G 5G हैवी वेट है, LCD डिस्प्ले के साथ आते हैं, उनके चार्जर कम वॉट वाले हैं कंपेयर टू Realme X7 और X7 Pro के मुकाबले। तो सीधी बात है कि जो MediaTek Dimensity 800U X7 और Dimensity 1000 प्लस के साथ जो X7 Pro 5G लॉन्च हुए हैं, उनको आप अपने बजट के मुताबिक खरीद सकते हैं और 5G जब भारत में लॉन्च होगा तो 5G का आनंद उठा सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आभार, धन्यवाद, थैंक यू।